आज हम बनाएंगे एकदम पार्टियों में बनने वाले शाही पनीर की सब्ज़ी। वही खुशबू, वही टेस्ट, बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत पसंद आएगी। हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं। तो शाही पनीर बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर 4 मीडियम साइज़ के प्याज, 4 टमाटर। आपको जितना सब्ज़ी बनाना हो उस हिसाब से प्याज और टमाटर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने लिया है लहसुन और अदरक। तो लहसुन, अदरक और प्याज इन सभी को एक साथ हम पीस कर तैयार कर लेंगे और टमाटर अलग से पीस कर तैयार करेंगे। और यहाँ पर मैंने लिया है काजू, और काजू को मैंने यहाँ पर गर्म पानी डाल के 10 मिनट के लिए पहले भिगो के रख देंगे। उसके बाद इसका भी हमें पेस्ट बना के तैयार करना है। दोस्तों, अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मैंने लिया है यहाँ पर 1 कटोरी मलाई और 1 कटोरी दही। दोस्तों, शाही पनीर तो आपने कई बार बनाए होंगे, लेकिन आप एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रूर देखिएगा, घर में सभी को बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पर मैंने प्याज, लहसुन, अदरक इसका हमें पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने टमाटर को अलग से पीस लिया है और प्याज, लहसुन, अदरक अलग से पीस लिया है। और यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई लिया है, इसमें डाला मैंने 2 से 3 चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल, और इसमें मैं डाल रही हूँ कुछ खड़े मसाले। तो जीरा, लौंग, काली मिर्च और दालचीनी, छोटी इलायची, ये सब डाल के मैंने इसको थोड़ी देर के लिए भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे पिसा हुआ प्याज। तो पहले प्याज को हम थोड़ी देर तक भून लेंगे, बहुत ज़्यादा ऐसे ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा गोल्डन ब्राउन जैसे हो जाए और इसका कच्चापन दूर हो जाए, इतना हमें प्याज को भूनना है। तो इस टाइम आप गैस का फ्लेम मीडियम रखें और इसे चलाते हुए अच्छी तरह से भून लें। तो ये देखिए, प्याज हमारा भून चुका है, बस इतना ही हमें भूनना है। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें टमाटर का पेस्ट, और साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और स्वादानुसार नमक। तो शाही पनीर थोड़ा मीठापन ही रहता है, तो इस बात का आप ध्यान रखें, और नमक आप अपना अंदाज से डाल दें। तो इसे भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे पहले। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ 1 चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और 1 चम्मच धनिया का पाउडर, और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके और इसे हम ढककर पकाएंगे, नहीं तो ये मसाले बहुत उछलते हैं। तो ये देखिए, इसे हम थोड़ी देर ऐसे ढक ढक के पकाएंगे और मसालों को अच्छी तरह से थोड़ी देर के लिए हम इसे भून लेंगे। तो ये देखिए, मसाला लगभग भून चुका है। अब इसमें हम डालेंगे दही। दही डालते समय आप गैस का फ्लेम लो कर लें और दही को अच्छी तरह से मिक्स कर लें पहले। उसके बाद आप गैस का फ्लेम फिर मीडियम करके इसे पकाएं। तो ये देखिए, मैंने दही को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और इसे फिर से हम 2-3 मिनट के लिए पकाएंगे। और यहीं पर मैं डाल रही हूँ काजू का पेस्ट। जो हमने काजू भिगो के रखी थी उसको मैंने पेस्ट बना लिया था। अब इसे 2 से 3 मिनट तक पहले हम पका लेंगे। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ दूध की मलाई। तो मलाई डालने से इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है, तो मलाई आप ज़रूर डालें। और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, और इसके बाद इसे हम ढक कर थोड़ी देर के लिए पकाएंगे, करीब 5 से 7 मिनट तक। लेकिन गैस का फ्लेम आप मीडियम टू लो रखिएगा इस टाइम, और इसे बीच बीच में चलाते हुए हम अच्छी तरह से इसे भून लेंगे। दोस्तों, यदि आप एक बार इस तरीके से शाही पनीर घर पे बना लेंगे तो मेरा यकीन मानिए आप बाहर से लाना भूल जाएंगे। इतनी स्वादिष्ट बनती है ये, इतना गजब का टेस्ट होता है, जो सभी को बहुत पसंद आने वाली है। तो यहाँ पर मैंने डाला है थोड़ा सा कसूरी मेथी, और अभी थोड़ी देर के लिए इसे गैस का फ्लेम मीडियम टू लो करके हम बहुत अच्छी तरीके से इसे भूनेंगे। और यहाँ पर मैंने डाला है आधा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च
और 1 चम्मच गरम मसाला। तो आप देख रहे हैं मैं बहुत छोटी सी चम्मच से सारे मसाले डाल रही हूँ, तो आप अपने हिसाब से डालिएगा। तो यहाँ पर मसाला अच्छे से भून चुका है। इसमें मैं बहुत ज़्यादा ऑयल तो नहीं डाली थी, इसीलिए ऑयल ज़्यादा दिख नहीं रहा है, लेकिन फिर भी साइड साइड से आप देखेंगे तो थोड़ा थोड़ा ऑयल दिखाई देगा जब मसाला अच्छे से भुन जाएगा। तो यहाँ पर मैंने पानी नहीं डाला है, दूध डाला है। और आप चाहे तो थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं, लेकिन कोशिश करें जो आप दूध ही डालें। और इसके बाद मैंने इसमें डाला था 1 चम्मच चीनी, क्योंकि शाही पनीर थोड़ा सा मीठापन ही होता है तो अच्छा लगता है। और एक बार इसे मैंने ढक के पकाया 4 से 5 मिनट के लिए। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया पनीर। तो यहाँ पर मैं कच्चे पनीर डाल रही हूँ, आप चाहे तो थोड़ा सा पनीर को फ्राई करके भी डाल सकते हैं। और साथ ही मैंने अभी भी डाला है इसमें आधा चम्मच गरम मसाला। और इसे ढक के मैंने यहाँ पर 4 से 5 मिनट के लिए फिर से पका लिया। और अब आप देख सकते हैं सब्जी का कलर कितना मस्त आया है, जितना देखने में मस्त लग रहा है यकीन मानिए खाने में उससे भी कहीं ज़्यादा टेस्टी है। तो दोस्तों, आज की यदि ये रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।